हाँ जी, तो भाई की कर रहे हो तुसी की कर रहे हो? देखो तुसी खाना खा के 15 मिनट बाद पानी पी लेते हो। देखो पेट में जब पानी खाना जाता है उसको 2-3 घंटे लगते हैं नीचे जाने में ही। तो अगर आप उसको पहले ही 1.5 घंटे के बाद पानी पियोगे तो आधा तो खाली हो जाएगा, तो तब तो फायदा है। तो 1.5 घंटे के बाद 15 मिनट के बाद पानी पी लोगे तो क्या होगा, वो और ज़्यादा पानी जो है उधर मिल जाएगा और पेट फूल हो जाएगा, फुल ज़्यादा हो जाएगा, एसिड डाइल्यूट हो जाएगा। फुल होने की वजह से खाना ऊपर जाना आराम से आएगा, रिगर्जिटेशन ज़्यादा होगा तो आपको बेल्चिंग होगा और खाना ऊपर आ रहा है, रिगर्जिटेशन हो रहा है, गले में खट्टे डकार आ रहे हैं। और बिकॉज वो एसिड डाइल्यूट हो गया, आपने जब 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 चबाया नहीं ढंग से, खाया नहीं ढंग से, तो नीचे भी जल्दी जल्दी चला गया। और नीचे जल्दी चला गया वहां पर, बिकॉज वो अच्छे से चर्न नहीं हुआ है तो डाइजेस्ट नहीं हुआ, एब्जॉर्ब नहीं हुआ। तो किसने डाइजेस्ट करना है उसको? स्टमक के अंदर जो आपके बैक्टीरिया है, नॉर्मल फ्लोरा है, उसने उसको फर्मेंट करना है, गैस बनानी है, ब्लोटिंग हो जानी है और फू पद आनी है बहुत ज्यादा। तो भाई साहब आराम से खाओ, चबा के खाओ और 2 घंटे बाद पानी पिया करो।